श्री सद्गुरुदेव भगवान की जय हो। त्रिलोकीनाथ श्री रामचंद्र जी महाराज की जय हो। भगवान श्री कृष्णचंद्र जी महाराज की जय हो। राधे रानी मैया की जय हो। भगवान श्री महाकालेश्वर महाराज की जय हो। भगवान बन जाने के लिए तैयार है। पहले माता कौशल्या से मिलने गए। सीता जी ने जब साथ चलने के लिए कहा तो सीता जी को समझाया। उसके बाद अगली जो कथा है वो गोस्वामी तुलसीदास जी महाराज लिखते हैं, श्रवण कीजिएगा। मातु समीप कहत सकुचाही, बोले समो समुझ बन माही। राजकुमार शिखावन सुनहु, आन भांति जिय जन कछु गुनहु। माता के सामने सीता जी से कुछ कहने में सब चाहते हैं, पर मन में यह समझकर कि यह समय ऐसा ही है, वे बोले हे राजकुमारी मेरी सिखावन सुनो, मन में कुछ दूसरी तरह न समझ लेना। आपन मोर नीक जो चयु, बचन हमार मान ग्रह रहु। आयुष मोर सास सेवकाई, सब विधि भामिन भवन भलाई। जो अपना और मेरा भला चाहती हो तो मेरा वचन मानकर घर रहो। हे भामिनी मेरी आज्ञा का पालन होगा, सास की सेवा बन पड़ेगी, घर रहने में सभी प्रकार से भलाई है। यह ते अधिक धर्म नहीं दूजा, सादर सास ससुर पद पूजा। जब जब मातु करे सुध मोरी, हुई है प्रेम विकल मति भोरी। आदर पूर्वक सास ससुर के चरणों की पूजा सेवा करने से बढ़कर दूसरा कोई धर्म नहीं है। जब जब माता मुझे याद करेंगी और प्रेम से व्याकुल होने के कारण उनकी बुद्धि भोली हो जाएगी, वे अपने आप को भूल जाएंगी। तब तब तुम कहे कथा पुरानी, सुंदर समझा एवं मृदुवानी। कहूँ स्वभाव शपथ सत मोही, समुझ मात हित राखूँ तोई। हे सुंदरी तब तक तुम कोमल वाणी से पुरानी कथाएं कह कह कर उन्हें समझाना। हे सुमुखी मुझे सैकड़ों सौगंध है, मैं यह स्वभाव से ही कहती हूँ कि मैं तुम्हें केवल माता के लिए ही घर पर रखता हूँ। गुरु सुत सम्मत धर्म भल, पाइये विनय कलेश। हट बस सब संकट सहे, गालब नहुष नरेश। मेरी आज्ञा मानकर घर पर रहने से गुरु और वेद के द्वारा सम्मत धर्म के आचरण का फल तुम्हें बिना ही क्लेश के मिल जाता है, किंतु हटके बस होकर गालब मुनि और राजा नहुष आदि सबने संकट ही सहे। मैं पुनकर प्रवान पितुबानी, बेग फिरव सुन सुमुख सयानी। दिवस जातनी लागय बारा, सुंदर शिख मन सुनो हमारा। हे सुमुखी हे सयानी सुनो, मैं भी पिता के वचन को सत्य करके शीघ्र ही लौटूंगा। दिन जाते देर नहीं लगती। हे सुंदरी हमारी यह सीख सुनो, जो हट करऊँ प्रेम बस बामा, तो तुम दुख पाओ परिणामा। कानन कठिन भयंकर भारी, घोर घाम हिम बारी बयारी। हे बामा यदि प्रेम बस हट करोगी तो तुम परिणाम में दुख पाओगी। वन बड़ा कठिन कलेशदायक और भयानक है, बाकी धूप जाड़ा वर्षा और हवा सभी बड़े भयानक है। कुछ कंटक मग का कर नाना, चलो पया दे बिन पद त्राना। चरण कमल मृदुमंद तुम्हारे, मार्ग अगम भूमिधर भारे। रास्ते में कुछ कांटे और बहुत से कंकड़ हैं, उन पर बिना जूते के पैदल ही चलना होगा। तुम्हारे चरण कमल कोमल और सुंदर हैं और रास्ते में बड़े बड़े दुर्गम पर्वत हैं। कंदर खोए नदी नद नारे, आगम अगाध न जाए निहारे। भालू बाग वृक के हरि नांगा, करें नाद सुर धीरज भागा। पर्वतों की गुफाएं, खोए दर्रे, नदियां, नद और नाले ऐसे अगम और गहरे हैं कि उनकी ओर देखा तक नहीं जाता। रीछ, बाघ, भेड़िए, सिंह और हाथी ऐसे भयानक शब्द करते हैं कि जिन्हें सुनकर धीरज भाग जाता है। भूमि शयन बल कलवशन, अशन कंद फल मूल। ते की सदा सब दिन मिलें, सुबह समय अनुकूल। जमीन पर सोना, पेड़ों की छाल के वस्त्र पहनना और कंदमूल फल का भोजन करना होगा। और वे भी क्या सदा सब दिन मिलेंगे, सब कुछ अपने अपने समय के अनुकूल ही मिल सकेगा। नरहार रजनी चर चरही, कपट वेश विधि कोटिक करही। लागय अति पहार कर पानी, विपुन विपत्ति नहीं जाए बखानी। मनुष्यों की खाने वाली निशाचर राक्षस फिरते रहते हैं, करोड़ों प्रकार के कपट रूप धारण कर लेते हैं। पहाड़ का पानी बहुत ही लगता है,
बन की विपत्ति बखानी नहीं जा सकती। ब्याल कराल विहग बन घोरा, निश्चर निकर नार नर चोरा। डर परिधीन गगन सुध आए, रोचरित भीर सुभाए। वन में भीषण सर्प, भयानक पक्षी और स्त्री पुरुषों को चुराने वाले राक्षसों के झुंड रहते हैं। वन की भयंकरता याद आने मात्र से धीर पुरुष भी डर जाते हैं। फिर हे मृगलोचनी, तुम तो स्वभाव से ही डरपोक हो। हंस गमन तुम नहीं बन जोगू, सुन अपजस मोह दे है लोगू। मानस सरल सुधा प्रतिपाली, जियाई की लवन पयोध मराली। हे हंसगामिनी, तुम बन के योग्य नहीं हो। तुम्हारे बन जाने की बात सुनकर लोग मुझे अपयश देंगे, बुरा कहेंगे। मानस सरोवर के अमृत के समान जल से पाली हुई हंसनी कहीं खारे समुद्र में जी सकती है। नवरसाल बन बेहरन शीला, सोई की कोकिल विपिन करीला। राहो भवन अहृदय विचारी, चंद वदनी दुख कानन भारी। नवीन आम के वन में विहार करने वाली कोयल क्या करील के जंगल में शोभा पाती है? हे चंद्रमुखी, हृदय में ऐसा विचार कर तुम घर पर ही रहो, वन में बड़ा कष्ट है। सहज सुहृद गुरु स्वामी सिख, जो न करे सिरमान। सो पछताएं अघाय और अवश्य होए हित जान। स्वाभाविक ही हित चाहने वाले गुरु और स्वामी की सीख को जो सिर चढ़ाकर नहीं मानता, वह हृदय में भरपेट पछताता है और उसके हित की हानि अवश्य होती है। सुन मृदु बचन मनोहर पिय के, लोचन ललित भरे जल सिय के। सलिल शीतल सिकदात वही कैसे, चक्राए शरद चंदन जैसे। प्रियतम के कोमल तथा मनोहर वचन सुनकर सीता जी के सुंदर नेत्र जल से भर गए। श्री राम जी की यह शीतल सीख उनको कैसी जलाने वाली हुई, जैसे चकवी को शरद ऋतु की चांदनी रात होती है। उतर आओ बिकल भय देही, तजत चहत सुच स्वामी सनेही। बरबस रोक बिलोचन बारी, धर धीरज धर अवनी कुमारी। जानकी जी से कुछ उत्तर देते नहीं बनता। वे यह सोचकर व्याकुल हो उठी कि मेरे पवित्र और प्रेमी स्वामी मुझे छोड़ जाना चाहते हैं। नेत्रों के जल आंसुओं को जबरदस्ती रोककर वे पृथ्वी की कन्या सीता जी हृदय में धीरज धरकर बोली, लाग सास पग कह कर जोरी, क्षमव देव बड़ अभिनय मोरी। दीन प्राणपति मोय सिख सोई, जय विधि मोर परम हित होई। सास के पैर लगकर हाथ जोड़कर कहने लगी, हे देवी, मेरी इस बड़ी भारी ढिठाई को क्षमा कीजिए। मुझे प्राणपति ने वही शिक्षा दी है जिससे मेरा परम हित हो। मैं पुन समझ दीख मन माही, पिय वियोग सम दुख जगदाही। परंतु मैंने मन में समझकर देख लिया कि पति के वियोग के समान जगत में कोई दुख नहीं है। प्राणनाथ कर नायतन, सुंदर सुखद सुजान। तुम बिन रघुकुल कुमद विद, सुरपुर नरक समान। हे प्राणनाथ, हे दया के धाम, हे सुंदर, हे सुखों के देने वाले, हे सुजान, हे रघुकुल रूपी कुमुद के खिलाने वाले चंद्रमा, आपके बिना स्वर्ग भी मेरे लिए नरक के समान है। माता पिता भगनी, प्रिय भाई, प्रिय परिवार, सुखद समुदायी। सास ससुर गुरु सजन सुहाई, सुत सुंदर सुशील सुखदाई। माता पिता, बहन, प्यारा भाई, प्यारा परिवार, मित्रों का समुदाय, सास ससुर गुरु स्वजन बंधु बांधव, सहायक और सुंदर, सुशील और सुख देने वाले पुत्र। जय लगनाथ ने अरुणाते, पिय बिनती पर नेहुते ताते। तनु धन धाम धरनपुर राजू, पति विहीन सब शोक समाजू। हे नाथ, जहाँ तक स्नेह और नाते हैं, पति के बिना स्त्री को सभी सूर्य से भी बढ़कर तपाने वाले हैं। शरीर, धन, घर, पृथ्वी, नगर और राज्य, पति के बिना स्त्री के लिए यह सब शोक का समाज है। भोग शोक संभूषण भारू, जम जातना सरिस संसारू। प्राणनाथ तुम बिन जगमाही, मोकौ सुखद कतौ कछु नाही। भोग रोग के समान है, गहने भार रूप है और संसार यम यात्रा नरक की पीड़ा के समान है। हे प्राणनाथ, आपके बिना जगत में मुझे कहीं कुछ भी सुखदाई नहीं है। जिय बिन देह नदी बिन बारी, तैसे ही नाथ पुरुष बिन नारी। नाथ सकल सुख साथ तुम्हारे, शरद विमल बिदु बदन निहारे। जैसे बिना जीव के देह और बिना
जल के नदी वैसे ही हे नाथ बिना पुरुष के स्त्री है। हे नाथ आपके साथ रहकर आपका शरद पूर्णिमा के निमित्त चंद्रमा के समान मुख देखने से मुझे समस्त सुख प्राप्त होंगे। श्री सद्गुरुदेव भगवान की जय।